भाई हम सब जानते हैं कि भारत देश में एक बहुत ही फेमस शादी चल रही है जो कि खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही। और एक और चीज है महिंद्रा थार 5 डोर के स्पाई शॉट्स। मुझे तो लगता है पता नहीं कितने सालों से मैं उसके स्पाई शॉट्स देख रहा हूँ। ये इंतजार खत्म ही नहीं हो रहा है, ये बिल्कुल खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। अब उम्मीद है कि शायद नेक्स्ट मंथ हमें फाइनली देखने को मिल जाए। काफी सारे सोर्सेस से ये पता लग चुका है कि महिंद्रा अपनी 5 डोर थार को कब लॉन्च कर रहा है? 15 अगस्त। महिंद्रा के लिए 15 अगस्त स्पेशल तो है ही, और उसी के साथ में 5 डोर लॉन्च हो रही है, 15 अगस्त है। और एक और रीजन की वजह से ये स्पेशल दिन है, वो आपको करण बताएंगे। जानते ही हैं महिंद्रा अपनी एसयूवीज के लिए फेमस है, और उनकी पहली एसयूवी भी आपने देखी होगी, सब जानते हैं, वर्ल्ड वॉर में यूज हुई थी कभी। महिंद्रा ने उसका लाइसेंस लिया था और उसे इंडिया में बनाना शुरू किया। तो वो उस एसयूवी को लेके बनाने के आज के सफर तक उसके 75 साल पूरे हो रहे हैं। काफी कुछ महिंद्रा अगस्त हमारे लिए काफी कुछ लेके आने वाला है। और उसी के साथ में आए थे हमारे पास में बहुत सारे क्वेश्चंस, आप ही लोगों के क्वेश्चंस थे, तो हमारा फर्ज बनता है कि हम उस क्वेश्चंस के आंसर आपको दें। हम गेस करने की कोशिश करेंगे, प्लस हम कुछ आपको कंफर्म्ड इंफॉर्मेशन देंगे महिंद्रा 5 डोर थार के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो थार से रिलेट करती है वो है लुक्स। बिल्कुल। तो हमने काफी सारे स्पाई शॉट्स में देखा है जो कि ग्रिल है इस बार, जो पुरानी थार जैसी नहीं है। जो मतलब 3 डोर थार आप देखते हैं, ग्रिल के जो स्लैट्स हैं वो 6 स्लैट्स इस टाइप डिजाइन दी गई है। उनको थोड़ा सा बड़ा कर दिया गया है, वो थोड़े से चौड़े हो गए हैं, मे बी एयर फ्लो बढ़ाने के लिए, या फिर ऑब्वियसली मुझे लगता है थोड़ा सा डिजाइन डिफरेंशिएट करने के लिए, थोड़ा सा ज्यादा मस्कुलर या स्टर्डी दिखाने की कोशिश की गई है, क्योंकि ये बड़ी कार है। हम उम्मीद कर रहे हैं कि उससे ज्यादा स्टर्डी दिखाई देगी। फ्रंट में राउंड शेप के आपको यहाँ पे हेडलैम्प्स मिलते हैं, एंड जो DRL है वो अंदर ही डिजाइंड है, अंदर की तरफ ही होगी, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा G-Wagon वाला फील आपको यहाँ पर मिलेगा। और मुझे लगता है जहाँ तक मैं सोर्सेज से जान पा रहा हूँ कि ये C शेप DRLs हो सकते हैं, नॉट द कंप्लीट। मे बी, क्योंकि फोटोग्राफ्स में इसी टाइप से दिख रहा है। डायमेंशन तो चेंज होने ही वाले हैं, क्योंकि अब 4 डोर आ गए हैं, तो ऑब्वियसली व्हील बेस को बढ़ा दिया गया है। एग्जैक्टली कितना बड़ा है एज कम्पेयर टू 3 डोर थार, ये हम अभी इस पे कमेंट नहीं करना चाहते। मैंने जितने भी स्पाई शॉट्स में 5 डोर थार को देखा है, उसमें देखकर मुझे लगता है कि जो लेग रूम होने वाला है बहुत ही स्पेशियस है। मतलब आप बीच में एक जेरी कैन फिट कर सकते हैं कम से कम 50-60 लीटर का, जिसका मतलब है कि लेग स्पेस आपको मिडिल रो में बहुत अच्छा मिलने वाला है। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो हम मिस कर रहे थे इतने टाइम से 3 डोर के अंदर, बूट स्पेस। हमें बूट स्पेस मिलेगा। आगे से बढ़कर अगर हम साइड में आते हैं तो ऑब्वियस डिफरेंस आपको दिखेगा कि एक एक्स्ट्रा डोर। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि जो डोर हैंडल है वो दरवाजे की तरफ मिलेगा। ये क्लियर कर देते हैं कि डोर हैंडल आपका दरवाजे पे नहीं बल्कि आपके बी पिलर पे होगा। साइड प्रोफाइल की हम बात कर रहे थे, तो इसी में आ जाते हैं हमारे टायर्स। इस बात का हमें पता चला है कि ये 18 इंच रहने वाले हैं, और बेसिकली जितने आप ऊपर मॉडल में जाएंगे तो शायद आपको 19 इंच एलॉयज मिल जाएं। फुल्ली ऑफ रोडिंग में जाना है तो आपके पास दोनों ऑप्शन अवेलेबल है, 4x2 और 4x4 दोनों। एंड व्हाट अबाउट अदर फीचर्स? साइड में ही मैं देख रहा हूँ कि जो आपकी सबसे पीछे की विंडो कहूँ या फिर मैं ग्लास पेन कहूँ, जो मतलब बी पिलर के बाद जो ग्लास है वो ट्रायंगुलर शेप में आने वाला है। And it's good. It looks spacious, I think. बट जहाँ तक ऑनेस्टली मुझे लग रहा था कि वो एक रेक्टेंगल शेप में विंडो आती तो शायद वो क्लासी लगता, लेकिन आई गेस बिकॉज ऑफ द डोर हैंडल इन लोगों को जो लास्ट की विंडो है वो ट्रायंगुलर शेप में करनी पड़ी। एंड 360 डिग्री कैमरा इसके अंदर आपको मिलेगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट था। आई हर्ड कि ये ऐड होगा, आई एम नॉट श्योर कि ये फीचर आएगा। मे बी ADAS के कुछ फीचर्स इसमें दिए जा सकते हैं, जैसे कि 360 डिग्री कैमरा, जैसे कि आपने कहा रियर व्यू कैमरा, पार्किंग सेंसर्स, डिफरेंट इवेंट जैसे कि क्रूज कंट्रोल वाले फीचर्स। और मतलब अगर मैं 20 लाख रुपए पे कर रहा हूँ आज के ज़माने में इंडिया में, तो मुझे ये फीचर्स सब 15 लाख कार्स में भी देखने को मिल गए हैं। मुझे तो 10 लाख की गाड़ियों में भी आजकल ये फीचर्स देखने को मिल गए हैं। तो मैं एक्सपेक्ट करूंगा महिंद्रा से कि ये सारे फीचर्स मुझे एक 15 लाख प्लस की गाड़ी में मिले। करण, मैं पूछना चाहूंगी कि लोग पूछ रहे हैं XUV 700 वाले सारे फीचर इसके अंदर आएंगे, इज इट राइट? देखिए ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो XUV 700 है
वो बेसिकली एक 7-सीटर व्हीकल है एंड इट इज़ मेंट फॉर फैमिलीज, इट इज़ मेंट मोर फॉर सिटीज़, इट इज़ मेंट मोर फॉर हाईवेज एग्जैक्टली। एंड जो थार है आपकी, थार एक लाइफस्टाइल व्हीकल है। वो एक्सयूवी को आप फीचर्स और डिज़ाइन के बेसिस पे बेचते हो, लेकिन आप थार को कैरेक्टर पे बेचते हो। थार का एक अलग कैरेक्टर है। मे बी जो एडास टेक है वो ही शायद एक्सयूवी से उठाया जाए, अगर एडास थार में आता है तो वो शायद एक्सयूवी से उठाया जाए, और उससे ज़्यादा मुझे कुछ लग नहीं रहा है। इंटीरियर मोस्टली आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, जो भी लीक्ड फोटोग्राफ है उसके अंदर क्लियरली दिख रहा है कि जो इंटीरियर है काफी हद तक 3 डोर वाला ही है। टेक्नोलॉजी है, मुझे लगता है वो एनहांस हुई है, उसके अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस किए गए हैं। काफी सारी चीजें आप देख सकते हैं यहाँ पे ऐड ऑन की है, स्टीयरिंग पे कंट्रोल्स ऐड कर दिए गए हैं, जो सबसे इम्पोर्टेंट है। और चीज है, फीचर से ज्यादा इम्पोर्टेंट मैं कहूँ कि एटलीस्ट फाइनली आपको 2 और एक्स्ट्रा दरवाजे थार में मिल गए हैं। डिजाइन थार का है, इंटीरियर भी थार का है, तो इंजन के मामले में भी आप एक्सपेक्ट कीजिए कि थार के जो इंजन ऑप्शंस हैं आप तो भली बात ही जानती हैं, बताइए। Exactly. तो ये आपको यहाँ पर 2 लीटर का पेट्रोल ऑप्शन मिलेगा एंड 2.2 लीटर का डीजल ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा। पहले हम जानते हैं थार इन 2 इंजन ऑप्शंस के साथ रिलीज की गई थी, 2.2 डीजल एंड 2 लीटर पेट्रोल इंजन, जो कि प्रोड्यूस करते हैं अराउंड 140-150 हॉर्स पावर और लगभग 300 न्यूटन मीटर का टॉर्क। लेकिन जो 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन है वो थोड़ी सी कम पावर प्रोड्यूस करता है और थोड़ा सा कम टॉर्क प्रोड्यूस करता है। और जहाँ तक मैं जानता हूँ जो 3 डोर थार है दैट इज़ अराउंड 1600-1700 kg व्हीकल, 1500-16 समवेयर अराउंड दैट। एंड अगर मैं 4 डोर थार की बात करता हूँ तो ये 2000 kg का व्हीकल होने वाला है। और 2000 kg के व्हीकल पे 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन थोड़ा सा लैक करेगा, थोड़ा सा आपको शायद उसके साथ मान लीजिए आपने सामान के साथ अपने फैमिली मेंबर्स भी 5 डोर थार में भर दिए तो शायद ऑफ रोड तो नहीं कर पाएंगे आप। इट्स गुड फॉर सिटी पर्पस, नॉट फॉर द हाईवे पे थोड़ी अंडर पावर्ड फील हो सकती है विद दैट 1.5 लीटर इंजन। लेकिन महिंद्रा तो कुछ भी सेल्स नंबर छोड़ता नहीं है भाई, वो आखिरी तक झाड़ू लगाता रहता है जहां तक उसको मौका मिलता है। थार है वो शायद आपको इस इंजन ऑप्शंस और RWD के साथ मिल जाए, जैसा कि थार के साथ हुआ था। पहले महंगी उन्होंने लॉन्च की और बाद में कंपटीशन करके जिम्नी को साफ कर दिया। जिम्नी की सेल्स इम्पैक्ट हो गई थी उससे। सो वो बहुत इंपॉर्टेंट है और कहीं ना कहीं ये मुझे लगता है करण कि ये वाला ऑप्शन अगर रखते हैं ये लोग तो इसलिए रखते हैं ताकि प्राइस को थोड़ा नीचे लाया जा सके। प्लस मैं भी सोच सकता हूँ एक और इस इंजन ऑप्शन को लाने की वजह हो सकती है कि इस इंजन ऑप्शन के साथ बेसिकली ये सेल्टॉस और क्रेटा की एरिया में आ जाएगी। तो क्या होगा इससे कि पहले जो लोग थार को कंसीडर नहीं करता था, सेल्टॉस या क्रेटा का ओनर पहले सोचता था कि वो क्यों इस गाड़ी को ले रहे, अगर वो एक फैमिली ओरिएंटेड व्हीकल है, लेकिन अब उसके दिमाग में एक एक्स्ट्रा ऑप्शन है। तो कहीं ना कहीं ये क्रेटा और सेल्टॉस के सेल्स नंबर भी खा सकती है कि हैरियर वाले ओनर्स भी। सफारी वाले कस्टमर है और आपको 4x4 एक एग्जैक्टली परफेक्ट एसयूवी चाहिए तो आपके पास ऑप्शन है। जहाँ पे आपकी तमन्ना टाटा पूरी नहीं कर पा रहा वहाँ पे महिंद्रा पूरी कर पाएगा। सबसे बड़ा क्वेश्चन मेरा जो है अभी फिलहाल इस वीडियो को बनाने का जो हमारा पर्पस था कि जो प्राइस है, आपको फीचर हर जगह देखने को मिल गए होंगे कि ये बोला जा रहा है या ये बोला जा रहा है, बट प्राइस क्या होगी? क्योंकि अगर आप देख सकते हैं कि जो 3 डोर है वो ही 19 लाख के आसपास आ जाती है टॉप मॉडल, तो इसका टॉप मॉडल कितना जाएगा? तो जो प्राइसिंग का ऑर्डर है वो महिंद्रा का इस तरीके से होता है, सबसे पहले थार, उसके बाद स्कॉर्पियो N और उसके बाद आती है XUV 700। तो ऑब्वियसली जो 5 डोर थार है वो कहीं ना कहीं थार 3 डोर और स्कॉर्पियो के बीच में आपको लाई करेगी। शायद ये गाड़ी 17-18 लाख से स्टार्ट हो। मैं इसमें थोड़ा सा मतलब मैं एग्री नहीं करती इस चीज़ से। मुझे लगता है महिंद्रा का प्राइसिंग गेम बहुत स्ट्रॉन्ग है। महिंद्रा ऑलवेज स्टार्ट्स लाइक प्राइस कम रखो और कुछ टाइम बाद मार्केट में आने के बाद में उसको बढ़ा दो। इट हैपेंड विद थार। सो मुझे लगता है यहाँ पे काफ़ी सारे वेरिएंट आने वाले हैं जैसा कि इन्होंने 700 में किया। सो यहाँ पे वेरिएंट्स काफ़ी सारे होंगे और लोएस्ट वेरिएंट जिसके बारे में हम बात कर रहे थे 1.5 वाला, मुझे लगता है वो 13 लाख या 13.5 लाख से स्टार्ट होगा।
मे बी, बट मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ कि थार 3 डोर से सस्ती होगी थार 5 डोर। तो ये व्यूअर्स पे छोड़ देते हैं। आपको क्या लगता है कि इसका स्टार्टिंग प्राइस और टॉप जो प्राइस है वो कहाँ तक जाने वाला है? आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। तो स्वाति, अगर इंटीरियर के ही थोड़े बहुत हम फीचर्स की बात करें तो उसमें सबसे पहले मैं देख पा रहा हूँ कि बहुत सारी इमेजेस और स्पाई शॉट्स में कि 10.5 इंचेस का मुझे एक इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल रहा है और 10.25 इंच की ही मुझे एक इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिल रही है। ओके, बट प्लस जो इंटीरियर है उसके बारे में काफ़ी सारे कलर ऑप्शंस में आपको मिल जाएगा, काफ़ी सारे डुअल टोन कलर्स आपको मिल जाएंगे, ब्लैक, ब्राउन, ग्रे, यू नो आप एंड सीट जो है काफ़ी कंफर्टेबल दिखाई दे रही है क्योंकि एज कम्पेयर टू 3 डोर, क्योंकि ये फैमिली ओरिएंटेड कार है। यहाँ पर थोड़ा मुझे थाई सपोर्ट आई फील कि जो बोस्टर से ज़्यादा सॉफ्ट दिखाई दे रहे हैं इसके अंदर और कंफर्टेबल। हालांकि और प्लस जो सीट्स हैं, सीट्स के बारे में ही अगर मैं दोबारा बात करूँ तो वो इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल होने वाली हैं इस बार, मेरे ख्याल से ड्राइवर और पैसेंजर के लिए, दोनों के लिए ही। एंड जो आपको सीट एडजस्ट करने के ऑप्शंस हैं, मे बी वो आपको XUV 700 की तरह मिले, यानी कि डोर पैनल्स पर। जो मैं एक एर्गोनॉमिक्स की बात करूँ तो जैसे थार 3 डोर में आपको A पिलर्स पर अंदर चलने के लिए ग्रैब हैंडल मिलता है। अब क्योंकि 2 दरवाजे एक्स्ट्रा हो तो P पिलर्स पे भी आपको ग्रैब हैंडल्स मिलेंगे जिनसे कि गाड़ी में चढ़ना थोड़ा आपके लिए ईजी हो सकता है। प्लस मैं एक और चीज़ एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि जो सेकंड रो है वहाँ पर आपको एक आर्मरेस्ट भी मिलने वाला है, जैसे आपको ड्राइवर के लिए मिलेगा, बट वो वेरिएंट के हिसाब से हो सकता है। मे बी आपको लोअर वेरिएंट्स में आपको ये चीज़ ना मिले और ये सिर्फ आर्मरेस्ट, रियर आर्मरेस्ट आपको सिर्फ हायर वेरिएंट्स में देखने को मिले। सिर्फ मैं ही नहीं, काफ़ी सारे लोग देख चुके हैं कि एक डुअल पेन सनरूफ जो है आपको थार में मिलने वाला है। तो आई थिंक ये इंडिया की शायद पहली गाड़ी होगी जिसमें शायद आपको ऐसा कुछ सेटअप देखने को मिल रहा है कि आपको 2 सनरूफ मिल रहे हैं। तो पूछना चाहूँगी कारण कि कहीं 3 डोर का जो बिजनेस है वो हैम्पर तो नहीं होगा? देखिए, अब अगर महिंद्रा थार 5 डोर पहले आती और 3 डोर बाद में आती तो शायद 3 डोर कोई ना लेता। एग्जैक्टली। तो महिंद्रा ने यहाँ पर बहुत ही अच्छी इंटरेस्टिंग गेम खेली है। इंटरेस्टिंग गेम नहीं, आई थिंक उन्होंने ये प्लान नहीं की थी कभी, शायद 5 डोर शायद उन्होंने कभी प्लान, जरूरत थी इंडियन मार्केट की, तो शायद इस वजह से उन्होंने, क्योंकि थार एक कल्ट फेवरेट रही है बहुत पहले से, वो 2 डोर्स के साथ ही आ रही थी, तो उसको अपग्रेड करना बहुत ज़रूरी था। और अपग्रेड के बाद जब उन्होंने इन क्रेजी नंबर ऑफ बुकिंग्स को देखा, अभी भी इस हर महीने थार कम से कम 5000 यूनिट्स बिक रही है, जो कि एक छोटा नंबर नहीं है, एक बहुत ही हेल्दी नंबर है। इतनी कुछ ब्रांड शायद इतनी गाड़ियां टोटल भी नहीं बेच पाते एक महीने में इंडिया में, जितनी शायद महिंद्रा अपनी थार अकेली बेच देता है। तो मैं ये भी सोच रहा हूँ कि जितने 3 डोर ओनर हैं, 3 डोर थार ओनर हैं, वो शायद अपनी गाड़ी OLX पर लगाने वाले हैं। तो ये थे सारे हमारे ओपिनियंस महिंद्रा थार 5 डोर को लेकर। और अगर आपके मन में अब भी कोई क्वेश्चंस रह गए हैं तो आप बेझिझक हमें कमेंट्स में पूछ सकते हैं, हम इनका रिप्लाई जरूर करेंगे। जल्दी पॉसिबल हो सके को लाइक करें, शेयर करें उन लोगों के साथ जो 5 डोर थार लेने की सोच रहे हैं, और ऐसे और कंटेंट के लिए जागरण हाईटेक को जरूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू, बाय बाय।